Welcome once again to the art event hosted by the Chandigarh Lalit Kala Akademi and the Department of Culture, Chandigarh Administration. Today our artist is Shri Vijay Sharma, an expert in Pahari miniature painting. Friends, our rendezvous today is with the hoary art of Pahari miniature painting, vivified by the eminent artist, historian, critic, writer, musician and scholar, Shri Vijay Sharma. Recipient of the Padma Shri, the National Award of Master Craftsman, the AFAX Award and the National Kalidas Award, Vijay Sharma's forte are the Basoli and Kangra styles of Pahari painting. Being among the few scholars who can read ancient Sharda and Tankri scripts, he has published several historical documents and research articles. The National Crafts Museum, Delhi, LD Museum, Ahmedabad, Shivaji Maharaj Vastu Sangrahalaya, Mumbai, the National Museum, Singapore, Arthur Sackler Gallery, Washington, the Victoria and Albert Museum, London, are among the many prestigious art centers where Shri Vijay Sharma has been invited to give lecture demonstrations. The credit for the success of most renowned people is normally attributed to their mothers, but Shri Vijay Sharma's case is a refreshing departure, for it was his father who first observed his son's artistic leanings and nurtured his talent. Journey in Sharmaji's context is not just a metaphor, but actual travels. His father, being a driver with the HRTC, he used to take his little boy along with him as he traversed the winding roads among the verdant hills and valleys of Himachal. The little boy would draw maps and images that struck his fancy, and the father, noting his son's eye for detail and innate flair for form and color, got in touch with the curator of the Bhuri Singh Museum in Chamba. It is pertinent to note the artist's own words. He says, "Today when I look back, I feel that I was blessed to have a father like mine, who despite being a bus driver, encouraged me to draw images. Otherwise, I haven't seen many people asking their kids to become painters." A short course in Banaras at the age of 15 and then tutelage under Ustad Sharda Prasad and Asghar Beg opened up vistas of colors, techniques and art forms. His first job was signboard and route map painting for the HRTC. 2 years later, he quit, realizing that buses will always run with or without route boards. He finally joined the museum as an artist. Along the way, he worked towards a PhD and honed his art through contacts with traditional miniaturists from Rajasthan and Benares. Dr. Vishwachandra Ohri, a senior scholar, art historian, and founding curator of the Himachal State Museum, was also his mentor. Today, Shri Vijay Sharma carries forward the torch of learning as the founder member of the NGOs Shilpa Parishad and Kangra Arts Promotion Society. A nominated member of the governing body of the Himachal Academy of Art, Culture and Languages, of the NZCC Patiala, and honorary advisor to the Delhi Arts Crafts Council, he has worked assiduously to revive the art of the Chamba Rumal embroidery and Pahari miniature painting. Walk into his library cum studio and you may see him amidst his 15 to 20 young proteges, where he says, "We all sit together and immerse ourselves in colors." Today, through his slideshow and presentation, Shri Vijay Sharma will immerse us in the hues of his art and the sentiment of love, Shringar Rasa in Pahari painting. Thank you. Ladies and gentlemen, at the outset, I express my deep gratitude to Mr. Diwan Manna, Chairman Chandigarh Lalit Kala Academy, for inviting me to organize this workshop of Pahari miniature painting, and also providing me chance to show some of slides of Pahari painting. It is matter of great pleasure for me that
eminent art historian, Professor Goswami, is here. And this is a matter of pride for me that such a great man is here today in this talk. Since Pahari paintings are based on Sanskrit and Hindi Braj Bhasha poetry, so I'm going to show about 50 slides on various subjects. At the same time, I would be reciting some couplets or verses, poetic verses, on which the paintings are based. So it will be more convenient for me to speak in Hindi than English. Bharatiya Sahitya mein Shringar Rasa kavya ki ek lambi sudirgh parampara rahi hai. Sanskrit se pehle yahan Prakrit mein bhi Shringar Rasa kavya dekhne ko milti hai, jaise ki chauthi shatabdi mein hal ki gatha shapsati mein Shringarik kavya ka ulekh milta hai. Halanki Bharat Muni ke natya shastra mein ashtanayika ka varnan sarvpratham milta hai. Halanki natya shastra moolatah natya se sambandhit granth hai, magar phir bhi nayika bhed ke antargat usme ashtanayikaon ka varnan unhone kiya hai. Isi prakar वात्स्यायन के काम सूत्र में भी स्त्रियों के जो भेद वात्स्यायन ने किए हैं, काम सूत्र काम शास्त्रीय ग्रंथ होने के कारण उसमें स्त्रियों के पद्मिनी शंखिनी चित्री हस्तिनी आदि उसके भेद दिए हैं. मगर स्वतंत्र रूप से काव्य ग्रंथ जो नायिका भेद पे सबसे पहली बार जो देखने में मिलता है वो 15वीं शताब्दी में भानुदत्त की रसमंजरी है, जिसमें नायिकाओं के भेद उपभेद नाना प्रकार की नायिकाओं का उसमें उल्लेख मिलता है. संस्कृत में गुप्त काल में कालिदास द्वारा लिखित मेघदूत, अभिज्ञान शकुंतलम और कुमार संभव आदि श्रृंगार रस के नाट्य और काव्य ग्रंथ हैं. भर्तृहरि का श्रृंगार शतक और अमरुक का अमरुक शतक आदि संस्कृत के श्रृंगार रस प्रधान काव्य ग्रंथ हैं. अमरुक शतक ग्रंथ पे तो बहुत सारे चित्र मालवा शैली में और अन्य राजपूत शैलियों में देखने में मिलते हैं. भागवत पुराण में भी श्री कृष्ण से संबंधित अनेक, विशेषकर रास पंचाध्यायी अध्याय में श्रृंगार रस का सुंदर निरूपण हुआ है. और संस्कृत काव्य ग्रंथ के अंतर्गत 12वीं शताब्दी में महाकवि जयदेव द्वारा श्री कृष्ण और राधा के अलौकिक प्रेम को दर्शाने वाली कविता गीत गोविंद ने इतना प्रभाव छोड़ा कि ललित कलाओं की विभिन्न विधाओं में गीत गोविंद का सृजन हुआ है. भक्ति काल, हिंदी साहित्य के भक्ति काल का जहां समापन होता है, वहीं हिंदी साहित्य का रीतिकाल शुरू होता है. हिंदी साहित्य के रीतिकाल के प्रारंभ में भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना हो चुकी थी और अकबर के शासनकाल में एक और चित्रकला का विकास हो रहा था, तो साथ ही ब्रजभाषा कवियों ने भी सृजन की परंपरा को पुष्ट किया. सूरदास और नंददास जैसे कवियों ने
राधा कृष्ण की मनोहारी झांकियां अपने काव्य ग्रंथों में प्रकट की हैं। इसी प्रकार वल्लभाचार्य और उनके अष्टछाप कवियों ने भी राधा कृष्ण भक्ति और श्रृंगारिक काव्य को अधिमान दिया। अकबर के शासनकाल में कृपाराम संभवतः सर्वप्रथम कवि थे जिन्होंने श्रृंगार रस की रचनाएं की, और गंग एक और अन्य कवि गंग थे जिन्होंने अकबर कालीन अकबर के दरबार में उन्होंने काव्य रचनाएं प्रस्तुत की थी। अकबर के दरबारियों में अब्दुल रहीम खान खाना भी एक थे जो ब्रज भाषा में काव्य रचना किया करते थे, और उन्होंने वरवय नायिका भेद नामक एक ग्रंथ लिखा है जिसमें बड़े सुंदर ढंग से उन्होंने नायिकाओं का वर्णन किया है। हालांकि मुगलों की धार्मिक भाषा अरबी थी और उनके राजकीय कार्य काम करने की भाषा फारसी थी, मगर फिर भी मुगल शासकों ने रीतिकालीन कवियों का को संरक्षण दिया और मुगल काल में रीतिकालीन काव्य का बहुत सृजन हुआ। मुगल सम्राट शाहजहां ने सुंदर कवि को कवि राय की उपाधि से सम्मानित किया था, और चिंतामणि नामक एक अन्य ब्रजभाषा कवि को भी उन्होंने सम्मानित किया था। अकबर के ही शासनकाल के दौरान आचार्य केशव दास एक ऐसे आचार्य हुए जिन्होंने रसिक प्रिय और कवि प्रिय नामक काव्य रचनाएं की, जिनका प्रभाव आने वाले रीतिकालीन कवियों पर व्यापक रूप से पड़ा, और इन कवियों ने श्रृंगार रस प्रधान काव्य का सृजन किया। उसके बाद केशवदास के बाद बिहारी पद्माकर देव चिंतामणि बहुत सारे ऐसे कवि हुए हैं जिन्होंने अपनी काव्य रचनाओं से कलाकारों को, कला रसिकों को और संगीतकारों को अपनी काव्य रचनाओं से प्रभावित किया है। पहाड़ी चित्रकला के अधिकांश चित्र श्रृंगार रस प्रधान साहित्य ग्रंथों पर आधारित हैं। उसका सबसे बड़ा कारण यह है कि ये वो काल था जिस समय सारा भारतीय समाज विशेषकर सामंत वर्ग श्रृंगारिक भावनाओं से ओतप्रोत था। दरबारी संस्कृति के तहत स्त्रियों के नखशिख वर्णन और राधा कृष्ण की भक्ति के बहाने आध्यात्मिक श्रृंगारिकता का जो एक वातावरण बना था उसने न केवल कवियों को काव्य रचनाएं लिखने के लिए प्रेरित किया बल्कि चित्रकारों को भी इन काव्य रचनाओं से प्रेरणा मिली और वे अपने शासकों के संरक्षणदाताओं की मनोरुचि अनुसार चित्रांकन वो कर सके। मैं यहाँ कुछ ऐसे चित्रों को दिखाने जा रहा हूँ पहाड़ी शैली के जिन्हें जो रीतिकालीन काव्य की पृष्ठभूमि पे बने हैं, और रीतिकालीन काव्य का प्रभाव न केवल चित्रकला तक सीमित था बल्कि उस युग के अगर आप शास्त्रीय संगीत की बंदिशें भी देखें तो उसमें भी नायक नायिका और राधा कृष्ण के प्रणय व्यापार की बातें, चाहे वो ठुमरी है, ख्याल गायकी हैं, सब में ये देखने को मिलते हैं। जब हम किसी चित्र को देखते हैं तो चित्र एक दृश्य कला है, एक विजुअल आर्ट है, जिसको भी जो चित्रों को देख सकता है
वो उसके उसकी रेखाओं का, उसके रंगों का और उसकी कंपोजिशन है उसका आनंद लेता है। जैसे भगवान ने सबको कान दिए हैं, कोई शास्त्रीय संगीत का उस्ताद ख्याल गायकी प्रस्तुत कर रहा हो तो सुन तो उसको कई लोग रहते हैं, मगर जिस आदमी को, जिस श्रोता को राग की, ताल की, लय की, बंदिश का सौंदर्य है, इन सब बातों का ज्ञान हो, वही पूर्णता से उस संगीत का आनंद उठा सकता है। और मेरा भी यही मानना है कि जब हम किसी चित्र को देखते हैं तो चित्र के विषय वस्तु का मूल आधार जब तक उसको हमें ज्ञान ना हो, हम टोटलिटी में इस कला का आनंद नहीं ले पाते। और चित्रों में कई ऐसे अंतर्गूढ़ रहस्य होते हैं, जब तक साहित्यिक पृष्ठभूमि का ज्ञान ना हो हम उसका पता नहीं लगा सकते। और कुमारस्वामी ने ही सर्वप्रथम इन बातों पर बल दिया कि चित्रों का जो पृष्ठभूमि है उसका आधार खोजा जाए, और स्वयं उन्होंने बहुत सारी पेंटिंग्स जिन काव्य पे जो आधारित थी उनको राजपूत पेंटिंग में 1916 में प्रस्तुत उन्होंने किया था, जिसकी पूरे विश्व में मुक्त कंठ से प्रशंसा हुई। अमरुक शतक के मैं दो एग्जाम्पल आपको देना चाहता हूँ कि एक क्रिया विदग्ध नायिका का उल्लेख कवि अमरुक ने किया है कि किस प्रकार से एक चतुर नायिका ने घर के बड़े बूढ़े लोगों के सामने किस प्रकार से अप्रत्याशित घटना से अपने आप को बचाया। हमारे भारतीय संस्कृति में या परंपरा में शयन कक्ष में सुख शादी का तोता मैना रखने की परंपरा रही है, और जब नवोढ़ा नायिका, नवविवाहित नायिका अपने पति के साथ शयन कक्ष में अंतरंग क्षणों में जो वार्तालाप कर रही थी वो तोते ने रात को सुन लिया, और प्रातः जब घर के गुरुजन लोग बैठे थे तो उनके सामने उस मूर्ख तोते ने वही वाक्य दोहराना शुरू कर दिए, जिससे नायिका बड़ी असहज कर रही थी। तो उस क्रिया विदग्ध नायिका ने चुपचाप उठी और अपने नाक से जो नासिका का आभूषण है जिस पे रूबी स्टोन लगा था उसने वो तोते को ऑफर कर दी। तो तोते ने सोचा कि ये अनारदाने का बीज है, और इस प्रकार से उसने उसे अपनी चोंच में ले लिया, और नायिका ने बड़ी चतुराई से तोते की बोलती बंद कर दी। तो इस प्रकार के जो उल्लेख आते हैं, ये पेंटिंग मैं नहीं समझता कि ये अमरुक शतक पे बनी है, मगर इस प्रकार के दृश्य जब हम देखते हैं तो इस प्रकार की अमरुक शतक की जो बात है वो हमें जहन में आती है। ऐसे ही एक अन्य उदाहरण अमरुक कवि ने दिया है कि किस प्रकार से एक दक्षिण नायक का उन्होंने वर्णन किया है कि एक नायक जब बाहर अपने विदेश से लौटता है तो उसकी दो पत्नियां हैं। अब वो दक्षिण नायक का मतलब है कि ऐसा नायक जो अपनी पत्नियों को हर हालत में संतुष्ट रखता है और नाराज किसी को नहीं करता बड़ी चतुराई से। तो जब वो बाहर से आया विदेश से तो दोनों साथ बैठी थी, तो उसने अगर वो किसी को पहले बात करता तो दूसरी नाराज हो जाती, और दूसरी को छूता तो पहली पत्नी नाराज हो जाती। तो उसने क्या किया कि जो उसको कम प्यारी थी, ये कनिष्ठा नायिका जिसे कहते हैं, उसकी उसने आंखें बंद कर दी एक हाथ से, और दूसरे उसने दूसरी नायिका का चुंबन कर दिया। इस प्रकार से बड़ी चतुराई से दोनों नायिकाओं के साथ अपना निर्वाह किया। ये पेंटिंग अमरुक शतक की नहीं है, मगर मैं ऐसी सिचुएशन को इस स्लाइड के थ्रू बता रहा हूँ। गीत गोविंद जो जयदेव की कालजयी रचना है 12वीं शताब्दी की, इसमें मूलतः तीन पात्र हैं, कृष्ण, राधा और सखी। और इस ग्रंथ में जो उनके किस प्रकार से लौकिक प्रेम को अलौकिक ढंग से उसका उल्लेख किया गया है, इसके केवल श्रृंगारिक मायने नहीं हैं गीत गोविंद के, इसके गहनतम आध्यात्मिक भी इसके मायने हैं। जैसे कि सखी का एक ऐसा रोल है कि वो नायिका को या राधा को श्री कृष्ण से मिलाती है। वैष्णव अवधारणा के अनुसार श्री कृष्ण परमात्मा है, और बाकी जितने भी संसार के जीव हैं, चाहे वो स्त्री हैं, पुरुष हैं, सब आत्माएं हैं,
और ये सब आत्माएं परमात्मा में विलीन हो जाने के लिए आतुर हैं। राधा भी एक आत्मा है जो कृष्ण रूपी परमात्मा में लीन हो जाना चाहती है, मगर उसको कृष्ण से मिलाने के लिए सखी की मदद मिलती है। तो इसमें सखी का जो रोल है वो एक गुरु का है कि आत्मा ने अगर परमात्मा से मिलना है तो बिना गुरु के वो मिलन संभव नहीं हो सकता। और इस प्रकार से जो गीत गोविंद में राधा कृष्ण के प्रेम संबंधी आख्यान हमें प्रसंग मिलते हैं, कभी राधा कृष्ण से अलग है, कभी वो साथ है, कभी कृष्ण उसका श्रृंगार कर रहे हैं, कभी राधा कृष्ण का इंतजार कर रही है, कभी कृष्ण इंतजार कर रहा है, कभी राधा रूठ जाती है। तो इसमें जो अष्ट नायिकाओं का जो उल्लेख है, कभी राधा स्वाधीन पति का बन जाती है जब वो कुंज वन में नदी किनारे वो संकेत स्थल पे सज्जा करती है तो वासुक सज्जा कहलाती है। कृष्ण जब अन्य गोपी से मिल के आते हैं तो वो खंडिता के रूप में परिवर्तित हो जाती है। कभी वो कृष्ण के ना आने पर विप्रलब्धा के रूप में दिखाई गई है। तो इस प्रकार कई शेड हमें गीत गोविंद काव्य में देखने को मिलते हैं जिसमें राधा और कृष्ण की श्रृंगारिक चेष्टाओं का वर्णन किया गया है। मैं कुछ स्लाइड दिखा रहा हूँ जो राधा और कृष्ण के अंतरंग दृश्य दिखाए हैं कांगड़ा गुलेर के कलाकारों ने। 1780 के आसपास ये गीत गोविंद के चित्र बनाए गए थे जिसमें राधा और कृष्ण को जिस सजीवता से और जितनी कला कौशलता से चित्रकार ने प्रकट किया है वो विरले ही दूसरी शैलियों में देखने को मिलता है। ये भी गीत गोविंद विषय का एक चित्र है और ये श्रृंगार रस पर आधारित चित्र है। ये आप सोच देख के आप भी आश्चर्य करेंगे कि एक कुवल्यपीड नामक हाथी को जब कृष्ण ने मारा तो इसमें श्रृंगार रस कहाँ से आ गया। ये तो एक वीर रस प्रधान चित्र है, मगर जयदेव ने स्वयं इस चित्र के पीछे जो लिखा है, जो काव्य इस चित्र के पीछे जयदेव का लिखा है, उसमें जयदेव ने कवि ने कहा है कि श्री कृष्ण ने जब कुवल्यपीड नामक हाथी को जब मारा था तो जब उसके सिर पर प्रहार कर रहे थे कृष्ण तो सिर के जो उसके दो ये गुलाइयाँ थीं उसको राधा का वक्ष स्थल दिखाई दिया इसमें। तो ये एक बड़ा एक मेटाफोर इसमें देखने को मिलता है कि किस प्रकार से एक ऐसी घटना का आलंबन लेके कवि ने उसको श्रृंगारिक पुट दिया है। ये चित्र रसमंजरी काव्य ग्रंथ का है, भानुदत्त कृत रसमंजरी 15वीं शताब्दी का काव्य जिसमें नायक और नायिकाओं की को शयन कक्ष में लेटा दिखाया गया है। इसमें नायिका एक दुविधापूर्ण स्थिति में है, विश्रब्द नवोढ़ा नायिका। वो नायिका नायक तो सोया हुआ है मगर वो उसको उसका चेहरा मुख मुद्रा देख रही है और उसके मन में ये भाव आ रहे हैं कि यदि मैं आंखें बंद रखती हूँ तो मैं अपने प्रियतम का दर्शन से वंचित रह जाती हूँ, और यदि मैं आंखें खुली रखूँ तो मेरा प्रिय मुझे विवश करने लगता है। तो ये इसकी मन में ऊहापोह चल रही है। ये एक अन्य चित्र है, एक डिटेल है रसमंजरी चित्र की जिसमें एक रति प्रिय प्रगल्भा नायिका मैच्योर हीरोइन को दिखाया गया है। नायक और नायिका का चित्र है, राधा कृष्ण का नहीं है। मैं आपको ये बता दूं नायक के रूप में कृष्ण की आकृति को चित्रण करने की परंपरा रही है। इस चित्र में दिखाया है कि नायिका जो मैच्योर प्रौढ़ नायिका वो सारी रात अपने प्रेमी के साथ रति क्रीड़ा में व्यस्त रही और जब प्रातःकाल का समय का आभास नायिका का हुआ तो उसने अपने कमल में अपने कान के ऊपर नील कमल की एक कली का रख छोड़ी थी और उसे इस चीज़ का बोध था कि प्रातःकाल ये कली खिल जाएगी तो नायक इसको देख के मुझे शैया त्याग देगा। तो इस कारण नायक ज़्यादा देर तक उसके साथ समय बिताए उसने उस कली को अपने हाथ से छुपा लिया। वो इस चित्र का विषय वस्तु है। ये भी रसमंजरी का चित्र है जिसमें नायक और नायिका के रूप में शिव और पार्वती को दिखाया गया है। ये प्रौढ़ा अधीरा नायिका का अधीरा का मतलब इम्पेशेंट नायिका जिसमें धैर्य का अभाव हो। इसमें दिखाया कि
पार्वती ने जब शिव के मस्तक पर चंद्रमा में अपना प्रतिबिंब देखा तो उसे मैं आभास हुआ कि शायद शंकर ने किसी स्त्री को वहां छुपा रखा है। उसे एक धुंधली सी स्त्री का एक प्रतिबिंब दिखाई दिया। तो ये देख के इस अधीरा नायिका से रहा नहीं गया और उसने अपने कंकण युक्त बाजू से शिव को फटकार लगाई और चित्र में आप देख सकते हैं कि सोने के कंगन पार्वती के हाथों में दिखाए हैं और अपना हाथ ऊंचा करके अपना वो रोष प्रकट कर रही है। नायिका तो अधीरा है मगर भगवान शंकर बड़े धैर्य से उसका ये वचन सुन रहे हैं। ये केशवदास की रसिक प्रिया पे आधारित चित्र है जिसमें एक विरहणी नायिका का उल्लेख किया गया है। इसमें ये केशवदास ने लिखा है कि शीतल समीर टारी चंद्र चंडिका निवारी केशवदास ऐसे ही तो हर्षु हिराते है फूलन फैलाई डारी डारी घनसारु चंदन को झारी चित चौगुनो पिलातु है नीरहीन मीन मुरझाई जीवे नीरहीते छीर छिरके ते कहां धीरजू धीरातु है पाई है तैं पीर कैंधो यो ही उपचारु कैरे आगी को तो डाढ़ियो आगू आगी ही सिरातु है। यानी हे सखी नायिका तो बेहोश हो गई है। इसमें पीछे जो स्त्रियां खड़ी हैं नायिका के सिर की तरफ उसमें एक बुजुर्ग सफ़ेद बालों वाली स्त्री जो है वो एक सबसे सियानी स्त्री जिसको कहते हैं अक्लमंद वो दिखाई है। वो बाकी स्त्रियों को कह रही है कि पंखे से शीतल वायु मत बहाओ और चंद्रमा की चांदनी को रोक दो क्योंकि इन्हीं के कारण नायिका को कष्ट हो रहा है। इन फूलों को फेंक दो कर्पूर को झाड़ डालो और घिसे चंदन के लेप को उड़ेल दो क्योंकि इन पदार्थों से नायिका के चित्त में चौगुनी पीड़ा होती है। मछली यदि जल से रहित होकर अचेत होती है तो जल पाने पर ही जी सकती है उसके ऊपर दूध छिड़कने से उसे क्या लाभ होगा। ऐसे ही कृष्ण से नायिका का वियोग हुआ है और उन्हीं को पाने से नायिका जी सकती है इन उपचारों से नहीं। आग का जला अंग आग द्वारा सेंकने से ही ठंडा होता है अतः इन उपचारों से राधा की व्याधि दूर नहीं होगी नायक के दर्शन होने पर ही इसका अंत होगा। ये रसिक प्रिया का एक उदाहरण है। ये दूसरा ये भी अगला चित्र ये रसिक प्रिया चित्र श्रृंखला से है जिसमें चित्र के मध्य में कालीन पे एक सुरुचिपूर्ण परिधान में राधा बैठी दिखाई गई है अंतापुर में और एक सखी दर्पण लेके खड़ी है और बाकी भी सखियाँ अंगराग की वस्तुएं लेके वहाँ उपस्थित हैं। सरसरी देखने पे ऐसा लगता है कि कोई रानी अपने महल में परिचारिकाओं के साथ बैठी है और चित्र बहुत सुंदर है मगर इस चित्र का जो वास्तविक अर्थ है वो मैं आपको इसका थोड़ा सा रसिक प्रिया का एक कवित्व सुना दूँ। इसमें सखियाँ जो हैं वो राधा को कह रही हैं जो ये नीले शॉल वाली जो जिसने हाथ आगे किया है राधा की ओर ये कह रही है दीनों में पाई झवाई महावर आंजियो में आंजन आँखी सुहाई भूषण भूषित कीने मैं केसव माल मनोहर मैं पहराई दर्पण लय अब दीपति देखी सखी सब अंग सिंगारी सिघाई बंक बिलोकनी अंक लेपान खवावे को कान कुमार की नाई। यानी के जब राधा की सखी कहती है कि हमने तेरा नाना प्रकार से श्रृंगार किया आपको हमने माला अंजन लगाया आँखों में पाँव में महावर लगाया भांति भांति के आभूषण पहनाए और गले में माला सुंदर पहनाई और जब आप अब दर्पण देख रही हैं तो अब आप ये एक अपने अपनी सुंदरता देख के आप कह रही हैं कि कोई मुझे अपनी गोद में बैठ के पान खिलाए तो ये आपकी इच्छा तो श्री कृष्ण ही पूरी कर सकते हैं। ये चित्र भी एक रसिक प्रिया का है मगर ये लेट कांगड़ा स्टाइल में है और
इसमें एक विप्रलब्ध नायिका को दिखाया गया है. हालांकि चित्र का जो क्वालिटी कोई ज़्यादा अच्छी नहीं है, मगर जिस कवित पे ये चित्र बना है वो कवित बहुत सुंदर है, और चित्रकार ने उस कवित को यहाँ प्रस्तुत करने में काफ़ी अच्छा प्रयास किया है. कृष्ण ने संकेत स्थल पर राधा से मिलने का वचन दिया था, और वहाँ चांदनी रात में चांद की चंद्रिका फैल रही थी, और राधा ने अपना श्रृंगार करके वो संकेत स्थल पर पहुँची और बहुत देर तक श्री कृष्ण का इंतजार करती रही. जब बहुत देर तक प्रतीक्षा करने के उपरांत भी श्री कृष्ण वहाँ नहीं पहुँचे, तो चंद्र की शीतल चांदनी राधा को आग की तरह सताने लगी, दुख देने लगी. तो इस पर अनुपस्थित कृष्ण को उलाहना देते हुए उसने सारे आभूषण नीचे गिरा दिए, अपना श्रृंगार खराब कर दिया उन्होंने, और अपने आभूषण को भी उन्होंने जब गिराने के बाद उनका रोष नहीं खत्म हुआ तो उन्होंने चंद्रमा की तरफ देखा राधा ने. तो चंद्रमा की जो चांदनी शीतलता देती है वो उसको अग्नि की तरह तंग करने लगी. तब उसने चंद्रमा को, चंद्रमा की जो द्युति थी उसको क्षीण करने के लिए एक पत्ता लिया और उस पत्ते पे राहु का चित्रण करने लगी चंद्रमा को डिमिनिश करने के लिए. ये उसके मनोभाव राधा के इसमें दिखाए हैं. तो ये बड़ा इसमें प्रछन्न विप्रलब्ध का वर्णन इस इसमें किया है कवित में. देखत उदधि जात चंद्रमा, देखत उदधि जात, देखी देखी निज गात, चंपक के पात कुछ लिखियो है बनाई के, सकल सुगंध ढारी, फूल माल तोरी, दूतिका को मारी, पुनि बीरी बगराई के, लय लय दीह सांस, तजी विविध बिलास हास, केसो दास हवे उदयस, चली अकुलाई के, सई के संकेत सुनो, कान जूसे बोली ऊनो, मोसो कर जोरी दूनो, दूनो दुख पाई के. केशवदास के बाद जो ब्रजभाषा काव्य में सर्वोपरि नाम जिस कवि का है बिहारी, जिसकी सत सई बहुत प्रसिद्ध हुई हैं, और बहुत सारे कलाकारों को, चाहे वो राजस्थान की शैलियों के या पहाड़ी शैलियों के, वो एक मुख्य विषय वस्तु का आधार रहा है सतसई. इस चित्र में राधा और कृष्ण को बैठा दिखाया गया है वन में, बड़ी अंतरंग स्थिति में ये बैठे हैं, एक दूसरे को देख रहे हैं. मगर जब मैं आपको इसका दोहा सुनाऊंगा तो आप इसका ज़्यादा आनंद ले पाएंगे. इस चित्र में क्या दिखाया है कि राधा के दूसरे हाथ में है, एक हाथ से तो झीना ओढ़नी पकड़ी है, दूसरे हाथ में बंसरी कृष्ण की उन्होंने पकड़ रखी है. तो इसका दोहा है कि बतरस लालच लाल की मुरली लई लुकाए, बतरस लालच मतलब बातों के रस का लालच, बतरस लालच लाल की कन्हैया लाल की, बतरस लालच लाल की मुरली लई लुकाए, मुरली छुपा ली, सोह करे कसम खाती है कि मैंने नहीं ली, भौं हंसे फिटेडी भौं से मुस्कुराती है, देन कहे नट जाए, जब वो मांगते हैं तो वो मुकर जाती है. मतलब कृष्ण से ज़्यादा देर तक बातचीत करने के बहाने से उसकी मुरली छुपा ली है राधा ने. और ये जो बिहारी का थॉट है, ये फिल्मों में भी गाने आपने सुने होंगे, जैसे केएल सहगल का एक गाना था, राधे रानी दे डारो ना बांसुरी मोरी रे, या रफ़ी का गाना, राधी के तूने बंसरी चुराई. ये सब प्रेरणाएं जो हैं, ये थॉट पुराने समय से चला हुआ है और नए नए रूप से आता है. ये दूसरी पेंटिंग ऐसी सब्जेक्ट की, इसमें भी राधा ने मुरली छुपा रखी है. ये भी बिहारी सतसई का चित्र है जिसमें कृष्ण और राधा, राधा छींके से
दही का ये पात्र लेने के लिए जब आई तो उसकी ये चेष्टा देखकर श्री कृष्ण ने उसको कहा, अहे दहेड़ी जिनी धरे जिनी तू लेही उतारी, कि ओ ग्वालन तू दही की जिस मटकी को ये रखने या उतारने के लिए आई है इसको तू ना उतार और ना ही रख। आहे दहेड़ी जिनी धरे जिनी तू ले ही उतारी, नीके हैं छीके छुबे ऐसे ही रही तू नारी। तेरा इस पोज में बड़ा सुंदर दृश्य नजर आ रहा है मुझे, इसी दशा में खड़ी रहे, ये मुझे बहुत आनंद दे रही है। यह बिहारी ने इसमें दोहे में लिखा है। ये इस विषय का दूसरा चित्र है, ये गुलेर शैली में है, वो बसोली शैली में था। ये भी बिहारी सतसई का एक चित्र है गुलेर शैली का। इसमें प्रवत्स अष्टनायिका के अलावा एक नई नवी नायिका प्रवत्स पतिका का उल्लेख कवियों ने किया है कि ऐसी नायिका जिसका पति बस विदेश जाने के लिए तैयार ही है, जस्ट सेटिंग आउट टू गो टू फॉरेन लैंड। तो उस समय जब नायक विदेश जाने की तैयारी करने लगा वर्षा ऋतु में, तो नायिका उसके सामने खड़ी हो गई। तो नायिका से क्या बुलवाया है बिहारी कवि ने, बामा भामा कामिनी कही बोलो प्राणेश, बामा भामा कामिनी कही बोलो प्राणेश, प्यारी कहत साथ नहीं पावस चलत विदेश। कि विदेश जाते समय जब नायक ने नायिका को प्यारी कहा तो वरुष्ठ होकर बोली, वर्षा ऋतु में विदेश जाते समय मुझे प्यारी कहते हुए आपको लज्जा नहीं आती? यदि आप मुझे प्यारी समझते हो तो इस वर्षा काल में विरहा का अपार दुख देकर विदेश ना जाते। आप मुझे प्यारी ना समझकर कुटिला कुरोधवती कामवती समझते हो, तभी तो मुझे दुख देने के लिए विदेश जा रहे हो। यह एक ये भी चित्र बिहारी सतसई से है, जिसमें सद्य सन्नाटा राधा रसोई में भोजन बनाने में व्यस्त है। बिहारी ने नायिकाओं के वर्णन में बहुत सारी अतिशयोक्तिपूर्ण दोहे लिखे हैं। जैसे कि एक दोहे में बिहारी ने लिखा है कि एक नायिका के मोहल्ले के लोग कहते हैं कि हमें तो ये मालूम नहीं पड़ता कि कब अमावस है और कब पूर्णिमा है, पूर्णिमा पूर्णिमा की रात है, क्योंकि ये नायिका का जो शरीर इतना जगमग रहता है कि चांदनी रहती छाई रहती है यहाँ हमारे, हमें तो पत्री देख के लगता है पता आज कौन सा दिन है। तो ऐसी ऐसी बड़ी अति व्यंजनापूर्ण रचनाएँ दोहे इन्होंने लिखे हैं। इसमें बिहारी ने लिखा है कि टटकी धोती धोवती चटकीली मुख ज्योति, लसती रसोई के बगर जगर मगर दुती होती, कि राधा ताज़ा ताज़ा नहाकर स्वेद वस्त्र पहन के रसोई में बैठी है और उसके मुख पे एक दैदीप्यमान सौंदर्य झलक रहा है, रेडियंट ब्यूटी, और उस ब्यूट उस सौंदर्य उस जगमग सौंदर्य से पूरा रसोई घर ही चमक उठा है। और ये जो बात है जो दोहा बिहारी ने कहा है ये गोपी कृष्ण को बता रही है राधा के सौंदर्य के बारे में। ये उस बैकग्राउंड में दिखाया गया है कि कृष्ण तो गैया चरा रहे हैं कदम्ब के पेड़ के नीचे और गोपी उसके सौंदर्य का राधा के सौंदर्य का वर्णन कर रही है। इसी विषय पे एक अन्य चित्र जो लाहौर म्यूजियम में है, इसमें भी वही दृश्य है जो मैंने अभी ये आपको दोहा सुनाया, मगर इसमें कृष्ण स्वयं खिड़की से राधा के सौंदर्य को देख रहे हैं। ये भी बिहारी सतसई का एक चित्र है। देखने में तो लगता है जैसे नायिका अपना श्रृंगार कर रही है, माथे पे तिलक लगा रही है, वस्तुतः ये तिलक ही लगा रही है, बिंदी बेंदी शब्द यूज किया है उन्होंने बिहारी ने। और ये दोहा है, कहत सबए बेंदी दिए आंकू दस गुणों हो तू, सब कहते हैं कि किसी अंक के सामने बिंदी लगा दो तो उसका मूल्य दस गुना बढ़ जाता है। तिये निलार बेंदी दिए अग्नि तू बढ़तू उदो तू, सब लोग कहते हैं कि बिंदी लगाने से किसी संख्या की मूल्य दस गुना हो जाता है, मगर नायिका ने एक बिंदी माथे पर लगाई अगणित सौंदर्य उसका बढ़ गया।
ऐसी ऐसी चमत्कारपूर्ण लिखा है उन्होंने। ये दूसरा चित्र भी इसी दोहे पे आधारित है। कांगड़ा शैली, जिसमें एक झरोखे में राधा और कृष्ण को दिखाया है। कृष्ण वेणी बनाने में व्यस्त हैं, मगर राधा से एक क्षण के लिए भी उनका दर्शन किए बिना नहीं रहा जाता। जब कृष्ण उसके पीछे खड़े होकर उसकी वेणी संवारते हैं, तो राधा बड़ी चतुराई से कृष्ण का दर्शन अपने आरसी में करती है। आरसी एक उंगली पे लगा हुआ नगीना होता है, जिसमें दर्पण छोटा सा लगा रहता है, उसमें उसकी छवि देख रही है। ये चित्र देखने से सरासर देखने से लगता है कि जैसे ये जो श्री कृष्ण की हीरोइक डीड्स थी उस पर आधारित है। ये उन्होंने गिरी गोवर्धन उठाया था, मगर बिहारी कवि ने गिरी गोवर्धन धारण के समय भी एक बड़े सौंदर्य पूर्ण एक दोहा लिखा, जिसमें उन्होंने लिखा है कि डिगत पानी डिगुलात गिरी लखी सब ब्रज बेहाल, कंपी किशोरी दर्शी के खरे लजाने लाल। कि कृष्ण ने जब गोवर्धन पर्वत को हाथ की कनिष्ठा उंगली पर धारण किया, तो एकाएक उनकी दृष्टि राधा के दैदीप्यमान मुख पर पड़ी, जिसके कारण राधा से नयन मिलते ही रोमांचित होने से उनका हाथ तनिक कांप गया। गोवर्धन पर्वत डगमगाने लगा और सब ब्रजवासी भयभीत हो गए। इससे कृष्ण ने लज्जा के मारे दृष्टि झुका ली। उनकी लज्जा के दो कारण थे, एक तो उनके भक्तों को व्यर्थ भय हुआ और दूसरा राधा के प्रति उनका गुप्त प्रेम अब प्रकट हो गया था। बिहारी सतसई में अभिसारिका नायिका का भी उल्लेख कई दोहों में मिला है। अभिसारिका नायिका के प्रायः तीन प्रकार की अभिसारिकाएं हैं। तो मिस्र काम अभिसारिका, जो अंधेरी रात में गहरे रंग के परिधान पहन के अपने प्रेमी से मिलने के लिए निकलती है। दूसरी शुक्ल अभिसारिका, जो चांदनी रात में सफ़ेद वस्त्र पहन के प्रेमी से मिलने के लिए जाती हैं। और तीसरी दिवा अभिसारिका, जो दिन के समय डे लाइट में अपने प्रेमी से मिलने के लिए जाती हैं। एक दोहे में शुक्ल अभिसारिका के बारे में बिहारी ने लिखा है कि अभिसारिका शुक्ल अभिसारिका सफ़ेद कपड़े पहन के चंद्र की मालाएं पहन के प्रेमी से मिलने के लिए जब जा रही थी, तो साथ में उसकी दूती भी साथ में चली सखी। तो सखी जो है उसको पता नहीं लग रहा है कि नायिका कहाँ जा रही है, क्योंकि चांदनी रात में वो गोरे रंग वाली नायिका उसमें विलीन हो गई है। तो केवल उसकी शरीर से जो सुगंध निकल रही है, उसी के सहारे वो उसी का नायिका का अनुसरण कर रही है। ऐसे ऐसे श्रृंगार परक दोहे बिहारी ने लिखे हैं। इस दोहे में एक नायिका अपनी सखी के साथ अभिसार करने के बाद लौटती दिखाई दी है, और इसमें बिहारी ने लिखा है कि जब वो रात को अपने प्रेमी से मिलने के लिए गई, तो जब वापस लौट रही थी, जाते वक्त तो अंधकार था, वापस लौट रही थी तो अचानक चंद्रोदय हो गया, चांद निकल आया तो रोशनी हो गई। तो ऐसे में उसकी समस्या थोड़ी विकट हो गई कि कैसे छुपते छुपाते घर पहुंचूं। तो इस दोहे में बिहारी ने बताया है कि गजब का काव्य चमत्कार इसमें प्रदर्शित किया है। वो लिखते हैं कि अरे खरी सटपट परी बिधु आधे मग हेरी, संग लगे मधुपनु लई भगनु गली अंधेरी। यानी कि रूप गर्विता नारिका अभिसारिका नायिका बोलती अपनी सखी से कि हे सखी,
मैं अपने प्रेमी से मिलकर रात को लौटते समय आधे रास्ते में ही चंद्रमा को उदय देखकर मैं घबरा गई कि कोई देख ना ले। सौभाग्य से मेरी देह की गंध के कारण आकर्षित हुए भ्रमरों ने मंडराकर पूरी गली अंधेरी कर दी और मैं सकुशल घर लौट आई। इस दोहे के बहाने नायिका दो बातें इनडायरेक्टली रूप से बता रही है कि एक तो मेरा प्रेमी मुझे बहुत प्यार करता है, ज़्यादा देर उसने मुझे बिठा रखा, दूसरा कि मैं पद्मिनी जाति की नारी हूँ, मेरे शरीर से सुगंध निकलती है और भंवरे आकर्षित होके मेरे इर्द गिर्द आ जाते हैं। तो ये चमत्कार दो पंक्तियों में गजब से बिहारी ने किया है। सखी परिहास, इस प्रकार के जो दृश्य जिसमें नायिका अपनी सखियों से, अंतरंग सखियों से घिरी दिखाई देती है, इसे सखी परिहास एक नायिका भेद में ऐसे प्रसंग आते हैं। मगर इस चित्र में, ये राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में है, इसमें दिखाया कि नायिका एक ऊंचे आसन पर बैठी है, उसकी सखियों दर्पण आभूषण लेके खड़ी हैं और एक सखी जो उसके चरणों के पास बैठी है वो कुछ बात कर रही है नायिका से और उसकी बात सुनकर नायिका उससे कमल कलिका से प्रहार कर रही है। तो देखने में तो ये ऐसा ही नजर आता है, मगर इसका जो जब आप सुनेंगे इसका क्या है, ये मतीराम के काव्य पे आधारित है। इसमें मतीराम ने लिखा है कि जब गोने के दिन नायिका का श्रृंगार होने लगा, पुराने समय में छोटी आयु में शादी हो जाती थी, फिर जब वो लड़की जवान होती थी तो उसको एक निश्चित दिन गौना करके उसके पति के घर भेज दिया जाता था। तो उस समय का चित्र है, गौने के दिवस, दिवस मतलब दिवस, गौने के दिवस सिंगारन को मतीराम सहेली को गनु आयो, कंचन के बिछुआ पहरावत प्यारी सखी परिहास बढ़ायो, प्रीतम श्रवण समीप सदा बजे यो कही के पहले पहरायो, कामनी कौल चलावनी को कर ऊंचा कियो पर चलो न चलायो। यानी कि पहली बार जब अपने प्रियतम से मिलने के लिए गौने का दिन आया तो नायिका की सखियों से आभूषणों से सजा रही थी, नायिका के पांव के अंगूठे में नन्हे घुंघरुओं वाले बिछुए को, बिछुआ वो सुहागन स्त्री का प्रतीक चिन्ह होता है जिसमें छोटे छोटे घुंघरू लगे रहते हैं, नायिका के पांव के अंगूठे में नन्हे घुंघरुओं वाले बिछुए को जब एक सखी पहनाने लगी तो उसने परिहास से मजाक में सखी के प्रति मंगल कामना करते हुए कहा कि ईश्वर करे ये नन्हे घुंघरू सदैव तुम्हारे प्रियतम के कानों के समीप बजते रहें। पहले तो नायिका को मतलब समझ नहीं आया, इसमें थोड़ा पन है द्व्यर्थिक मतलब इसका कि ये नन्हे घुंघरू तुम्हारे पति के कान के पास बजते रहें। तो ये आप कल्पना कर सकते हैं कि किस परिस्थिति में ये इंटीमेट क्षणों में ऐसा हो संभव हो सकता है। तो जब सखी को, ये नायिका को समझ आया इसमें, इस कामना में निहित गूढ़ अर्थ को जब समझा तो शर्मीली नायिका ने मुस्कुराते हुए उस चपला सखी को कमल पुष्प से प्रताड़ित किया। और इस पेंटिंग, ये मतीराम के इस दोहे पे कई चित्रकारों ने चित्र बनाए हैं, ये आपको एक दिखाया, दूसरा ये चित्र है, इसमें भी इसी काव्य को आधार लेकर चित्रकार ने ये रचना की है। ये तीसरा एक चित्र ये है, वही दोहा, वही काव्य और इसको अलग ढंग से प्रस्तुत किया है चित्रकार ने, और ये लेट कांगड़ा में, ये चंबा म्यूजियम में है। इसमें नायक को भी पीछे बालकनी में दिखाया है, वो इंतज़ार कर रहा है बड़ी व्यग्रता से नायिका का। ये सुंदर श्रृंगार का एक चित्र गुलेर शैली का, नवोढ़ा सुरतांत, जब नई नई नवोढ़ा नायिका, जिसका नायिका का विवाह अभी हाल ही में हुआ है, उसकी दशा का इसमें कवि सुंदर ने उल्लेख किया है। गौने की राती को भोरे ही कौन में बैठ रही दुल्ही अनबोले, गौने की रात के बाद प्रातःकाल दुल्ही दुल्हन, नई नवेली दुल्हन, बिना कुछ बोले कोने में बैठी रही, गौने की राती को भोरे ही कोन में बैठी रही दुल्ही अनबोले, हाथ सो छाती छुपाई के सुंदर नारी नवाई दुराई कपोले,
देशन को जुड़ी देखन को जुड़ी आई सभे तीय नंद जठानी करे यो किलोले एक हंसे एक बाह गहे एक आंचरू खेंची के घूंघट खोले। मतलब उस कवि सुंदर ने कहा कि उस नवेली नायिका के रति चिन्ह देखने के लिए उसके घर की परिवार की जो स्त्रियाँ थी नायक की नायक के घर की वो सुबह ही उसे तंग करने के लिए आ गई। उस बेबस नायिका का इसमें दिखाया कि कैसे उसकी उसके वो आंचल खींच खींच के उसको उसके रति चिन्ह वो देख रहे हैं नाक कशात वगैरह। ये एक गुप्ता नायिका जो अपने प्रेम का गोपन करे उसके गुप्ता नायिका सुंदर कवि ने उल्लेख किया है। और इसमें दिखाया कि एक ये नायिका जो है ये गांव तकिए के सहारे बैठी है चटाई पे, उसके सामने उसकी एक सखी उसकी बात सुन रही है और ऊपर छत पे तोते का पिंजरा है। अब नायिका एक बड़ी चतुराई वाली नायिका है जो अपने प्रेम को छुपाने के लिए बहाने बनाती है। तो अपने वक्ष पर जो उसके प्रेमी ने नख कशत बनाए हैं उन नक्श कशतों को छुपाने के लिए एक सुंदर कहानी करती है। सारो सुवानी पठावन को सबके मन मोही को ठेली पठाइए, पास गए पिंजरानी के सुंदर कौतकु हेत सुका ही दिखाइए, भौरे अनार के बीजनी के मेरे माणिक मोतिनी को मुँह नहीं है, तीक्ष्ण चौंचु की चोटनी सो तनु चौंपे ही लेत जबे ढिंग जाइए। यानी कि इस तोते को कुछ सुंदर वचन सिखाने के लिए मैं इसके पिंजरे के पास गई थी, परंतु सखी इस मूर्ख तोते ने माला के माणिक्यों को अनारदाने के बीज समझकर मेरे वक्ष पे अपनी तीक्ष्ण चोंच मार दी। परकिया नायिका, परकिया नायिका तीन प्रकार की मुख्य नायिका हैं, सुविया, परकिया और सामान्य। सुविया जो अपने पति के प्रति पूर्णता समर्पित आदर्श हिंदू नारी, परकिया जिसे जिसका अपने पति के अतिरिक्त किसी और के साथ प्रेम हो, और सामान्य है, सामान्य का मतलब है कि एक ऐसी नायिका जिसका किसी के साथ भी प्रेम हो सकता है। मगर परकिया नायिका के वर्णन में यहाँ कालिदास त्रिवेदी जो कवि हैं उन्होंने ये राधा परकिया ये राधा का आलंबन लिया है। और इसमें राधा एक कृष्ण से मिलने के लिए, वैसे तो परकिया नायिका है, राधा की शादी किसी के साथ हुई है मगर सामाजिक बंधनों के कारण वो अपने प्रियतम से स्वच्छंद रूप से नहीं मिल पाती, तो मिलने के लिए वो कई आयोजन करती है, कई बहाने कई प्रकार के वो उद्योग करती है कि किस प्रकार से कृष्ण से मुलाकात हो जाए। और कृष्ण उनके मोहल्ले में रहते हैं तो अब उसने एक ऐसी चेष्टा की कि अपने घर में किसी धार्मिक ग्रंथ का पाठन का कार्यक्रम रख लिया, पंडित बुला लिया और आयोजन कर डाला किसी पुराण पाठन का, और मोहल्ले वाले भी बुला लिए। उन मोहल्ले वालों में श्री कृष्ण भी आ गए। अब जब श्री कृष्ण भी वहाँ आके बैठ गए तो वो अपने पति के साथ तो गांठ जोड़ के बैठ गई मगर घूंघट से वो कृष्ण को ही देखती रही। तो इसके बारे में ये कालिदास त्रिवेदी ने बड़ा सुंदर लिखा है। कथा सुनी वे को बैठी पति संग गांठ जोड़, नयन नीचे और लोक लीक न कबो करे, कालिदास ता समय गोविंद बैठे आन पास, रुचि मधुबान की छबीली छकीबो करे, घट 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 नट नागर की सूरत समाये रही, इकटक घूंघट की ओट तकीबे करे, अटक्यो तिया का मन नवल सुजान संग, बाबुरो पुरोहित पुराण बकीबो करे। कि कथा सुनने के बहाने कथा सुनने को पति के साथ गांठ जोड़ के बैठ गई और गर्दन झुका के घूंघट से वो अपने प्रेमी का की छवि निहारती रही। मन में तो उसके श्री कृष्ण की ही छवि छाई है उस नव सुजान संग, और मूर्ख पंडित अपना प्रवचन जारी रखे हुए हैं। ये गोधूली वेला का एक प्रसंग है। इस प्रसंग में ये कांसीराम कवि हुए हैं एक ब्रजभाषा के औरंगजेब के काल में। उन्होंने लिखा है कि जब राधा और कृष्ण
जब मिले, जब वो पानी भरने के लिए आ रही थी राधा, पहाड़ों में ऐसी परंपरा थी पुराने समय में कि सूर्यास्त के समय सब स्त्रियाँ इकट्ठे होकर नदी की ओर पानी भरने जाया करती थी, और उधर श्री कृष्ण गौधूली के समय अपने ग्वाल बाल पशुओं के साथ आ रहे थे, गऊओं के साथ चरा के। ऐसे समय में उन दोनों की मुलाकात यमुना के किनारे होती है। तो इस सिचुएशन को, ऐसी दशा में वो राधा जो है, वो कृष्ण तो बंसुरी बजाते हुए आ रहे थे घर की ओर, उधर से राधा मटकी लेके आ रही थी, जब एक दूसरे को देखा फिर वो भूल ही गए कि उनको बाकी लोग भी देख रहे हैं। तो एक दूसरे को वो देखकर जैसे पत्थर की मूर्तियाँ वैसे ही हो गए, और कृष्ण बंसरी बजाना भूल गए और वो राधा नागरी पानी भरना भूल गई। तो इसमें यह लिखा है कि देखा देखी भई तई संकुच सब छूट गई, मिटी कुल कान कैसे घूंघट को करीबो। कि एक दूसरे को देखते ही संकोच तो सब छूट गई, अब कुल कान भी, परिवार की मर्यादा भी खत्म हो गई, अब किस बात का घूंघट करना। देखा देखी भई तई संकुच सब छूट गई, मिटी कुल कान कैसो घूंघट को करीबो। लगी टकटकी जब मिटी धक धकी, गत थकी मत छकी ऐसो नेह को उघरबो। चित्र कैसे काढ़े दो उठाड़े, कांसी राम नेक ना प्रवाह लाख लोकन को लखीबो। लाखों लोग देख रहे हैं, कोई परवाह नहीं। चित्र कैसे काढ़े, जैसे वो चित्र में कोई पेंट की हुई है फिगर, ऐसे खड़े हो गए चित्र लिखित से। चित्र कैसे काढ़े दो उठाड़े, कांसी राम नेक ना प्रवाह लाख लोक इनको लखीबो। बंसी के बजाइबो नट नागर को भूल गयो, नागरी को भूली गयो गागरी को भरीबो। ये एक चित्र का एक डिटेल है, मतलब राधा और कृष्ण की इतनी कल्पनाएं कवियों ने की है, रीतिकालीन कवियों ने, उनकी जो उर्वर कल्पनाशीलता की दाद देनी चाहिए कि कैसे कैसे प्रसंग वो सोचते रहे हैं। अपने संरक्षण दाताओं की वो संतुष्टि के लिए उनकी मनोरुचि के अनुसार नई नई नवीनता से नई नई चीज़ें उन्होंने वर्णन की हैं। अब इस कवि का नाम इसमें मालूम नहीं है, ये सवैया है एक, जिसमें लिखा है कि भूषण भेद सुवार सभय अंग और भांति किया कुछ बाना, चंदन की कंचुकी कुछ ऊपर केसर बंद तेउ रंग ठाना, श्री घनश्याम सुजान पिया रसके चसके कुछ भेद न जाना, हो तिरछी देह सी लड़ना तब कंचुकी खोलत लाल ल जाना। यानी के राधा ने कृष्ण को, कृष्ण के संग कुछ मजाक करने के बहाने चांदनी रात में उन्हें अपने घर आमंत्रित किया। कौतूहल और भ्रम उत्पन्न करने के उद्देश्य से राधा ने विचित्र ढंग से परिधान धारण किया। विचित्र ढंग से क्या किया कि उसने अपने वक्ष पर कंचुकी के बदले चंदन का आलेपन कर लिया, और केसर से अपनी पीठ पे रंग से, केसर के रंग से उस पर बंद बना डाले धागे की तरह। प्रेमी युगल जब परस्पर मिले तो रसिक कृष्ण ने राधा की कंचुकी के बंद खोलने का प्रयास किया, परंतु इस चेष्टा में वे असफल होकर राधा की चतुराई को भांप कर खिसिया कर रह गए, क्योंकि चांदनी रात में कृष्ण भ्रमवश सचमुच में ही वो कंचुकी समझ बैठे और केसर से बने हुए बंद को खोलने का प्रयास व्यर्थ हुआ। ये देव कवि का एक की काव्य रचना पे पेंटिंग आधारित है, और इस प्रसंग पे बहुत सारे चित्र दानलीला पे बनाए गए हैं। दानलीला पे और भी बहुत सारे कवियों ने वर्णन किया है दानलीला का, मगर ये देव ने एक विचित्र ढंग से राधा का इसमें उल्लेख किया है, जिस पर बहुत सारे कवि चित्रकारों ने इस विशेष प्रसंग पर, इस विशेष काव्य पर चित्र बनाए हैं। जरा ये मैं आपको पहले सुना देता हूँ लिखा क्या है उन्होंने। ये मोर मुकुट वाले तो कृष्ण हैं, और राधा सामने पुरुष वेश में पगड़ी धारण किए उसने कृष्ण को हाथों से पकड़ लिया है। एक्चुअली दानलीला का जो आध्यात्मिक जो अंतर्गूढ़ रहस्य है, ये गोपियाँ राधा वगैरह मथुरा जाती थी दूध दही बेचने के लिए, तो ये रास्ता रोक लेते थे
कि हमें कर दो टैक्स, तुम वहाँ बेचने जाती हो ये दूध दही, हमें टैक्स दो। तो ये तो राधा और गोपियाँ पहले तो उसका प्रतिवाद करती हैं कि किस बात का टैक्स देना, तुम कौन हो, हम नहीं देते। तो ये मटकी वगैरह फोड़ देते थे। फिर बहुत तकरार के बाद जब वो राजी हो जाती थी दही देने के लिए, तो वो कहते कि भाई अब दधी दान से काम नहीं चलेगा, हमें तो यौवन दान दीजिए। तो इस प्रकार के रीतिकालीन काव्य में राधा कृष्ण के रोमांटिक जो रोमानी वर्णन है, मगर इसमें देव कवि ने राधा को कंस के सिपाही के रूप में उल्लिखित किया है। देव कहते हैं, राजपुरैया के रूप राधे को बनाए ल्याई गोपी मधुबनते मथुरा ते मधुबन की लतानी में। राजपुरैया, राजपुरैया मतलब राजा का सिपाही, राजपुरैया के रूप राधे को बनाए ल्याई गोपी मथुरा ते मधुबन की लतानी में। कान कही टेर टेर तो काहे कंस राय काके कहे लूट सुने हो दधी दानी में। ऊंची आवाज देके कहा कि कंस तुम्हें बुला रहा है, काके कहे लूट सुने हो दधी दानी में, किसके कहने से तुम दधी लूट रहे हो, तुम्हें कंस राजा ने बुलाया है। संग के सियाने गए डगर पराने देव श्याम सिसुआने ते पकड़ी करे पानी में। उसके संग के साथी ग्वाले थे वो तो भाग गए, और कृष्ण जो थे वो पकड़ी कर पानी में, वो उनके हाथ से उसको पकड़ लिया राधा ने। छूटी गयो छलते छबीली की बिलोकनी में। मगर जैसे ही कृष्ण को पकड़ा राधा ने, तो राधा को रोमांच हो उठा, उसका जो नारी सुलभ जो उसका सौंदर्य था वो प्रकट हो गया। छूटी गयो छलते छबीली की बिलोकनी में, ढीली भई भोएं, उनकी भोएं ढीली पड़ गई, उनका क्रोध जैसा रुष्ट रुखा स्वभाव एकदम नर्म हो गया। ढीली भई भोहें बाल जीनी मुस्कानी में। देव कवि की इस काव्य रचना पे कुछ और चित्र ये देखिए, जिसमें इसमें इस चित्र में राधा को दंड हाथ में लिए राजा के सिपाही के रूप में चित्रित किया गया है। एक और जो कृष्ण के संगी साथी थे वो भागते हुए दिखाई दिए हैं, और दूसरी सखियां जो दधी की मटकियां लेके वो पीछे छुप के ये सारा प्रसंग देख रही हैं। ये एक और चित्र है कांगड़ा शैली का, इसमें तो कुछ ग्वाले पेड़ पे एक चढ़ के देख रहा है, दूसरे भाग गए हैं, तीसरे पेड़ की जो ये नीचे जड़ में एक जो खोल बना है उसमें बैठे हैं, और राधा ने कृष्ण को हाथ से पकड़ा है, और पीछे भी कुछ गोपियाँ जो हैं वो पुरुष वेश में कंस के सिपाही के रूप में चित्रित की गई हैं। ये एक चित्र की डिटेल है, ये भी उसी इसी काव्य रचना पे आधारित है। ये चित्र एक विरहणी नायिका का है, जो चांदनी रात चांदनी में इसमें आसमान में पीछे तारे और चंद्र दिखाया है, और एक परिचारिका मशाल लेके खड़ी है, और नायिका जो है पत्र लिख रही है, और एक दूसरी जो उसकी सखी है वो कैंची से पत्र काट रही है बड़े करीने से, और पीछे शयन कक्ष में शैया को बनाते समय एक परिचारिका ऊँग रही है। ये किस कवि के काव्य पे आधारित है ये तो मैं नहीं जानता, मगर इस चिट्ठी पे जो सूक्ष्म अक्षरों में टाकरी लिपि में जो दोहा लिखा है वो बहुत रुचिपूर्ण है। प्रोषित पति का नायिका का ये वर्णन है, जिसमें नायिका का पति परदेश गया है, पति से दूर होने के कारण विरहणी नायिका का हृदय उद्गिन हो उठा। प्रेम संतप्त नायिका ने हृदय में उमड़े विरह के भावों को पत्र में लिखकर प्रकट करना चाहा, तो वे रात्रि में ही पत्र लिखने में व्यस्त हो गई। उसने अपनी विरह इस दोहे में व्यक्त की है, साजन तुम मत जानियो तुम बिछुड़त मोहे चैन की। हे प्रियतम, तुम ये मत समझना कि तेरे तुझसे बिछुड़ के मुझे कोई बड़ा चैन है। साजन तुम मत जानियो तुम बिछुड़त मोहे चैन, जैसे गीली लाकड़ी सुलगत है दिन रैन। और ये जो दोहा है बहुत मशहूर है, ये फिल्मों में गानों में आया है, मेहदी हसन ने एक अपने एक गाने में भी इसको गाया है,
तो मैं ये पता आज तक लगा नहीं सका ये किस कवि की ने ये लिखा है। काक संदेश हमारे भारतीय परंपरा में एक माना जाता है कि जब घर में किसी मेहमान ने आना हो तो आगमन की सूचना पूर्व सूचना काक द्वारा लग जाती है। काक जब शकुन करता है घर की मुंडेर पे आके बैठता है तो उस समय जो प्रोषित पतिकाएं नायिका जो होती हैं वो अपने प्रियतम का के आगमन से वो भाव विभोर उठती हैं। तो ऐसे ही एक नायिका केले के वृक्ष पे कौवे का शकुन देख रही हैं। मगर चंबा म्यूजियम का एक चित्र ये काक संदेश पे जिसमें एक तरफ काल कौवा मुंडेर पे बैठा है दूसरी और वो वापस उड़ता हुआ दिखाई दिया है। ये कविता एक पहाड़ी कवि जो जम्मू दरबार में थे तुलाराम ने डोगरी में एक आगम पति का नायिका का वर्णन किया है जिसमें प्रियतम के आने की आस में कौवे की चोंच को सोने चांदी से मढ़ने का भाव प्रकट करती है नायिका। कवि तुलाराम ने इस कविता में कौवे के घर की मुंडेर पर आ बैठने का उल्लेख किया है जिसमें आगम पति का नायिका प्रदेश से अपने पति के घर लौटने की आस में कौवे से उड़ जाने का आग्रह करती है। ये डोगरी में है ये पोइट्री। जा म्हारी आस संपूर्ण होग जब मेरी आशा पूर्ण होगी, जा म्हारी आस संपूर्ण होग तो सुन्ने रूपे तुहाड़ी चुंझ मड़ाया, मो पला की गुड़ पाई पला पले चूड़ियां दी तुकी चोक चुकाया, जित घड़ी तुला राम मिले मेकी जित घड़ी घड़ी इक न लाया, ते जे दिखी करी कंत मारा घरे आऊंदा अज ता उडर काया। तो ये पहाड़ी रजवाड़ों में भी ब्रजभाषा के कवि थे और वो कवि लोकल पहाड़ी में भी कविता लिखते थे। ऐसे कई मैंने कविताएं पहाड़ी की भी देखी हैं, जैसे देवदत्त नाम का एक कवि जम्मू दरबार में था जिसने ब्रजराज पंचाशी का लिखी हैं। रीतिकालीन ग्रंथों में नायिका भेद के अलावा एक और विषय बड़ा प्रसिद्ध रहा है, नायिका का नक्षिक वर्णन जिसमें टो से लेकर टॉप नोट तक नायिका के विभिन्न अंगों का बड़े विस्तार से श्रृंगारिक ढंग से प्रस्तुतिकरण किया जाता है। ऐसे कई चित्र, इस चित्र पे तो कोई ऐसी काव्य रचना लिखी नहीं है मगर इन चित्रों का मूल उद्देश्य अवश्य ही नक्षिक सौंदर्य रहा है जो उन्होंने अपने आश्रयदाता राजाओं के लिए चित्रित किए। एक कांगड़ा शैली का चित्र है जिसमें सद्य सनाता नायिका जो ताज़ा ही अभी नहा के चौकी पे बैठी है, अभी उसने श्रृंगार नहीं किया है, उसका इसमें दिखाया गया है। और एक अन्य नायिका ये गुलेर शैली की सद्य सनाता, इसमें नायिका के परिपुष्ट अंगों का को बड़ी कौशलता से चित्रकार ने चित्रित किया है। वास्तव में ये एक चित्र का एक अंश है, एक डिटेल है और इसके निचले भाग में कुछ और भी था मगर नायिका का की आकृति बड़ा दिखाने के कारण मैंने इसको छोटा करके दिखाया है। ये सोहनी का एक चित्र है गुलेर शैली में, घड़े पे तैर रही है सोहनी। ये भी मैंने पेंटिंग की डिटेल इसलिए दिखाई है कि आप इसमें नारी आकृति की सुकुमारता को महसूस कर सकें कि किस प्रकार से जो एक फीमेल फिगर है, नारी आकृति है, उसके अंकन में किस प्रकार की लोच, अलकावली में ब्रशों की जो ब्रश स्ट्रोक लगे हैं, जो तुलिका के जो ये घुमावदार रेखाएं हैं, इसका आप आनंद ले सकें। ये मेरी प्रेजेंटेशन का अंतिम चित्र है और ये मैंने गुलजार साहब का जो गाना है एक फिल्मी, मैं उनके साथ चार पाँच दिन एक सेमिनार में रहा था इंस्टीट्यूट ऑफ एडवांस स्टडी शिमला में, तो वहाँ के डायरेक्टर ने मुझे कहा था कि कुछ गुलजार साहब के गाने पे बनाइए। तो उनका पहला गाना जो था बंदिनी फिल्म का, मोरा गोरा
रंग ले ले मोहे श्याम रंग दे दे, छुप जाऊंगी रात ही मैं मोहे पी का संग दे दे। तो इसमें मैंने राधा को सांवली बनाया है और कृष्ण को गौरवर्ण में, तो ये मेरा अंतिम चित्र है। देखिए आपके सामने ज्ञानी ध्यानी चितेरा गवैया सब हैं इनमें ये गुण, और उसके सामने हमारे सामने इन्होंने ना कि खुद प्रैक्टिस किया, उसको समझा परखा और उसके जितने भी विभिन्न पहलू हैं उनको समझ के हमारे सामने प्रस्तुत किया। और दूसरे हमारे सामने प्रसन्न गोस्वामी हैं जिन्होंने इस कला को दुनिया में उन ऊंचाइयों तक पहुंचा दिया कि पूरी दुनिया में इस कला की एक अलग पहचान है। ये इनकी अनथक मेहनत की वजह से, समझ की वजह से और कैलिबर की वजह से हम धन्य हैं कि हमारे बीच दोनों हैं इस वक्त। हम गोस्वामी साहब से भी गुजारिश करेंगे, हालांकि उनकी तबीयत ठीक नहीं थी उसके बावजूद ये आए हैं। मैं उनका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि इनका भी हम थोड़ा सा अगर ये वक्त निकालें, इनके भी दो शब्द हम सुनना चाहेंगे। इससे पहले विजय शर्मा जी तैयार हैं आपके सवालों के जवाब देने के लिए। सर आप बाहर एक पोस्टर लगा हुआ है सर, उसमें आपने नायक और नायिका को चश्मे लगे हुए दिखाया है सर, उसमें क्या दिखाया आपने? ये वाली पेंटिंग है ना, यही है वो। ये जो जिसको आप नायक नायिका कह रहे हैं ये एक्चुअली काल्पनिक नहीं है, ये लोग मतलब दे आर लिविंग पीपल। ये अमेरिकन है, ये कपल है अमेरिकन। मैं प्रिंस ऑफ वेल्स म्यूजियम में गया था, मेरी एग्जीबिशन थी वहाँ पे। ये मेरे मित्र हैं, ये आर्ट हिस्टोरियन है, ये मिस्टर केन रॉबिन्स अमेरिका के। इन्होंने कहा था कि मेरा और मेरी वाइफ का ऐसा पोर्ट्रेट बनाया जाए जिसमें हमें ट्रेडिशनल सॉरी ड्रेस में दिखाया जाए। तो मैंने उसको उनका फेस लगाया है और बाकी मैंने खुद कंपोज किया है। ये विजय जी दो सवाल मुझे परेशान करते रहे हैं। एक तो है कि सारे हिंदुस्तान के लघु चित्रकला में एक चश्मे चेहरे आते हैं, मुश्किल से डेढ़ चश्मे बहुत कम देखते हैं। दूसरी बात यह कि तालमान तो कोई है ही नहीं, तालमान का कोई भी जो कि शिल्पकला में तालमान आते हैं वो नज़र नहीं आते हैं, तालमान का बिल्कुल खंडन हुआ है। और छः और वृद्धि तो ठीक है वो तो चलती है, लेकिन तालमान बिल्कुल नहीं वर्क करते हैं। ये मुझे जब मैं इनकी स्ट्रक्चर में वर्क कर रहा था अमेरिका में तो मेरे लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम्स आएंगी तरह की। ये दो बातों का मैं आपसे जवाब चाहूँगा डॉक्टर साहब। इसमें ऐसा है कि जहाँ तक डेढ़ चश्मी चेहरों का सवाल है, निस्संदेह हमारी जो पहाड़ी पेंटिंग खासकर जो गुलेर की जो है, गुलेर कांगड़ा की, उसमें डेढ़ चश्मी चेहरे बने हैं मगर कम बने हैं, एक चश्मी चेहरे ज़्यादा बने हैं। बसोली में तो हमेशा एक चश्मी ही चेहरे बने हैं, केवल शिव का चेहरा बनाने के लिए डेढ़ चश्मी आर्टिस्ट ने वो कन्वेंशन लिया है, और वो भी इसलिए कि उसका उसके तीन नेत्र दिखाने के लिए उनको ऐसा डेढ़ चश्मी बनाना पड़ता है। मगर गुलेर पेंटिंग जो है वो बिल्कुल मुगल की ही एक ऑफशूट है, और मुगल पेंटिंग में तो डेढ़ चश्मी चेहरे का बहुत बना। मगर मैं समझता हूँ कि एक चश्मी चेहरा बनाना आसान है बजाय डेढ़ चश्मी के, और हर कलाकार डेढ़ चश्मी में चेहरे में या समुख चेहरे में अपनी कौशलता नहीं दिखा सकता। कई बार हमने ऐसा भी देखा कि समुख के चेहरे में फ्रंट फेस में वो भेंगी जैसी आकृतियाँ नज़र आती हैं देखने में। जहाँ तक माप की आपने जो बात कही है रेशो प्रोपोर्शन की, हमारी जो मिनिएचर पेंटिंग है ये कल्पना प्रधान चित्र है। हमारी पेंटिंग में ना तो मसल्स दिखाई देते हैं पेंटिंग्स में, और ना ही लाइट एंड शेड का इसमें इतना ज़्यादा ड्रामेटिक इफेक्ट है जैसे कि वेस्टर्न पेंटिंग में है। वेस्टर्न पेंटिंग में जहाँ मॉडल सामने रख के वो कंपोजिशन बनाया करते हैं, हमारे कलाकार कभी भी मॉडल उन्होंने नहीं रखे, वो हमेशा कल्पना से बनाए हैं। ये बात अलग है कि जैसे गुलेर कला में लंबी आकृतियाँ देखने को मिलती हैं, मगर वो जो लेट कांगड़ा में वो थोड़े नाट्यकद की ऐसा देखने में बहुत आता है। मगर इसका मेन जो इसका कारण यही है कि ये
हर कलाकार का एक माप का अपना एक मापदंड होता है, अपनी उसकी एक घराने की समझ लीजिए उनकी विशेषता या उसका एक निजी उसका स्टाइल, ये मैं मानता हूँ इसमें। ये सभी हैं पोर्ट्रेट्स का में क्या कहेंगे आप, सारे के सारे आपके जो कांगड़ा जो भाषाओं की छवियाँ बना गई अकबर के टाइम से शुरू हो गई थी, और दूसरे बनी ठंडी जी के बारे में क्या कहेंगे जो नागरी दास ने बनाई है और मोरत ध्वज ने बनाई है, बनी ठंडी जी वो कृष्णगढ़ शैली तो रियल है, वो तो मोनालिसा के बराबर है। बनी ठंडी की जो आकृति है फीमेल जो फेशियल टाइप है वो एक आर्टिस्ट ने ईजाद किया है, वो कोई हकीकत में ऐसी स्त्री नहीं थी। अपवाद स्वरूप कुछ हो वो मैं तो नहीं बता सकता, मगर वो जो सौंदर्य के मापदंड रहे हैं कि नोकीली नाक है और धनुषाकार उसकी भौहें हैं और काफ़ी लंबे दीर्घ नेत्र हैं, ये सारा काव्य ग्रंथ में जो मिलता है जो सौंदर्य के मापदंड हैं स्त्री नारी सौंदर्य के, वो उसमें उन्होंने उड़ेल दिए कलाकारों ने। हम में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो चित्रकार नहीं हैं, उनको ये आध चश्म या एक चश्म या डेढ़ चश्म की शायद मीनिंग मालूम ना हो, तो आपका उसको भी थोड़ा सा बता दीजिएगा। एक चश्म का मतलब है कि जिसमें साइड पोज हो, प्रोफाइल में फेस दिखाया हो। एक चश्म का मतलब आँख, एक चश्म का मतलब एक आँख, जैसे काने को बोलते हैं यक चश्म गुल। तो ये डेढ़ चश्म का मतलब है वन एंड हाफ, मतलब पूरा सम्मुख चेहरा नहीं, फ्रंट नहीं, थोड़ा टेढ़ा, और सम्मुख चेहरा तो फिर बिल्कुल बराबर का सामने का है। शर्मा जी, आपने हमें पहाड़ी शैली विभिन्न शैलियों के दर्शन करा दिए जी, पर आपने अपनी कला का सिर्फ आखिर में एक चित्र दिखाया है, बाकी से क्यों महरूम कर दिया? ऐसा है कि हम पिछले पाँच दिन से यहाँ वर्कशॉप कर रहे हैं यहाँ आर्ट कॉलेज के स्टूडेंट्स के साथ, और कुछ मैंने अपनी पेंटिंग्स डिस्प्ले पे वहाँ जहाँ हमारा वर्कशॉप लगी है वहाँ शोकेस में रखी हैं, अगर आप कल आएँ तो आप उन्हें देख सकते हैं वहाँ पे। और कुछ पेंटिंग के मन्ना साहब ने वो बनाए हैं फ्लेक्स बोर्ड्स बड़े साइज़ के, जैसे ये मेघदूत पे मेरी कंपोजिशन है जिसमें यक्षी को वो ताली बजाती है तो उसका जो मोर है प्रिय वो नाचने लगता है। पंजाब और हरियाणा के अंदर मिनीचर आर्ट्स का काम बिल्कुल नील है, राजस्थान के अंदर हमारे बहुत अच्छा काम है, इस साइड के अंदर भी आपके द्वारा कुछ ऐसी व्यवस्था हो या आप जहां रहते हैं वहां अगर कोई प्रशिक्षण संस्थान अगर खोलें तो इन बच्चों को अच्छा लाभ हो सकता है। मैं आशा करता हूं कि आप कुछ हमें ऐसा मार्गदर्शन देंगे जिनसे क्या बच्चों को बच्चे प्रोत्साहित हों और ये कला सीखने में सक्षम हों। धन्यवाद। आप हरियाणा से हैं, वो राजस्थान से, मगर आपने कहा कि पंजाब और हरियाणा में ये कला संबंधी यहाँ पे कमी है, कल्चर नहीं है, एग्रीकल्चर तो यहाँ खूब है। ऐसा था कि ये जितनी भी कलाएँ थीं चाहे मिनिएचर पेंटिंग है या शास्त्रीय संगीत है, ये सब राजाश्रित कलाएँ थीं, और रजवाड़ों में जो पुराने समय में महाराजाओं के दरबार में दरबारी कवि भी होते थे संगीतकार भी होते थे, और ये बड़ी लंबी परंपरा भारत में रही है। जिस प्रकार से संगीतकार या चित्रकार पीढ़ी दर पीढ़ी अपने घराने की में की सेवा करता जाता है, पुराने समय में यह था ना कि एक परंपरा यह रही कि जिसका जो प्रोफेशन है वो पीढ़ी दर पीढ़ी वही काम करेगा, तो इस प्रकार से जब कई पीढ़ियां एक काम को करती है तो उसमें कला कौशलता का विकास होता है। और ये सिर्फ कलाकार या शिल्पी वर्ग के लिए सीमित नहीं था इस बंधन में रहना, जो महाराजा थे वो अपने बच्चों को भी छोटी उम्र से ये तालीम देते थे कि कला की अप्रिसिएशन करो, कल को तुम राजा बनोगे तो तुमने भी संरक्षण देना है कलाकारों को शिल्पियों को, तो वो भी छोटी उम्र से उसमें रुचि लेना शुरू करते थे। हमारे देश में ये परंपरा तब तक रही राजाश्रय की जब तक रजवाड़ा शाही रही। 1947 में जब ये देश आज़ाद हुआ तो शास्त्रीय संगीत जो था उसको तो स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी में सिखाया जाने लगा। आज की तारीख में अगर किसी ने शास्त्रीय संगीत की तालीम लेनी है तो संगीत के कई प्लेटफॉर्म मिल जाएंगे,
स्कोर्स ऑफ इंस्टीट्यूशन हैं जहाँ पे शास्त्रीय संगीत सिखाया जाता है, मगर मिनिएचर पेंटिंग के लिए आज भी इस देश में कोई भी संस्थान सरकारी रूप में नहीं है, जो एक बड़ी एक पैराडॉक्स है कि संगीत को तो सरकार ने प्रोटेक्ट किया पर यहाँ इसके लिए कुछ नहीं किया। और आज भी मिनिएचर पेंटिंग की जो कला है ये गुरु शिष्य परंपरा के ही तहत चली आ रही है, जबकि पाकिस्तान में वहाँ जो आर्ट कॉलेज है वहाँ पे मिनिएचर पेंटिंग को एमए के एक सब्जेक्ट के रूप में लिया गया है। हमारे देश में आर्ट कॉलेज में या कला संस्थानों में मिनिएचर पेंटिंग के थ्योरी के रूप में तो पढ़ाया जाता है, मगर प्रैक्टिकल रूप में अभी भी यहाँ कुछ नहीं हुआ है, और इस क्षेत्र में सरकार को कुछ करने की उचित पग उठाने की ज़रूरत है। मेरा ये भी मानना है कि जिस प्रकार से इस देश में सरकारी तौर पर एक साक्षरता अभियान चला है, कला साक्षरता भी कला धरोहर के प्रति भी ऐसा एक अभियान चलाया जाना चाहिए ताकि कला की उन्नति हो सके, पेंटिंग की नहीं बाकी विधाओं की भी। मुझे आपसे एक बात याद आई, कल सुधीर पटवर्धन जी कंटेम्प्रेरी आर्ट के बहुत बड़े नाम हमारे बीच में, जिन्होंने कल यहाँ लेक्चर दिया था, इन्होंने भी यहाँ पर एक वर्कशॉप करवाई 9 कलाकारों के साथ। इन्होंने बहुत इंटरेस्टिंग बात परसों रात की, जो शास्त्रीय संगीत है या शास्त्रीय नृत्य है उसको जो प्रैक्टिस करते हैं वो लगभग पिछले सैकड़ों वर्षों से उसी तरह से प्रस्तुत करते हैं, थोड़ी बहुत बंदगी में चेंजेस आ रही हैं, उसमें थोड़ा बहुत बदलाव आ रहा है, पर अमूमन ज़्यादातर वो उसी पद्धति पे उसी तरह से प्रस्तुत की जा रही हैं, और उनको हम कहते हैं ये शास्त्रीय संगीत है, ये क्लासिकल म्यूज़िक है, क्लासिकल डांस है। ये जो मिनिएचर पेंटिंग है ये भी तो वही चीज़ है, ये भी इतने सदियों से इसी तरह से प्रैक्टिस की जा रही है, इसको वो स्टेटस क्यों नहीं जो शास्त्रीय संगीत या शास्त्रीय नृत्य को मिलता है। मुझे लगा इनकी बात में काफ़ी वजन है। कंटेम्प्रेरी आर्ट जिसको हम कहते हैं, जो नई नई चीज़ें लेके हम आगे आते हैं, उसका एक अपना औचित्य है, परंतु जो हमारी धरोहर है, जिस तरह से मिनिएचर पेंटिंग को जो प्रैक्टिस करते हैं, उन्हें भी हमें उसी तरह का स्टेटस देने की ज़रूरत है। शर्मा जी, मेरे विचार में जो भी आज तक पेंटिंग हुई या जो भी कला का विकास हुआ उसमें पूरा ये पुरुष प्रधान रहा है, और जब भी पुरुष ने पेंटिंग की उसका फोकस जो है वो नारी रहा। तो अब आप कुछ ऐसे उदाहरण दीजिए जिसमें नारी ने पेंटिंग की हो, और वो पुरुष की पेंटिंग भी तो हो सकती है ना, तो नारी के दिमाग में भी कोई चीज़ हो सकती है। तो वो मेरा मतलब ये है कि ये हम एक ही विधा को आगे बढ़ाए जा रहे हैं और एक ही विधा दिखाए जा रहे हैं। हरिवंश पुराण में उषा अनिरुद्ध का एक आख्यान आता है जिसमें चित्रलेखा नाम की एक पात्र हैं जो चित्र बनाने में सिद्ध हस्त थी, और जब स्वप्न में एक राजकुमार अनिरुद्ध उषा को जब स्वप्न में आया तो उसकी छवि उसने बना के दिखाई थी, ऐसा हरिवंश पुराण में आता है उषा अनिरुद्ध के आख्यान में। मगर ये तो पुराने समय की बात है, आजकल के ज़माने में तो आप हिमाचल में आइए, वहाँ लड़कियाँ कुछ काम कर रही हैं मिनिएचर पेंटिंग की फील्ड में। अभी हम कैंप कर रहे थे, बहुत सारी लड़कियाँ आर्ट कॉलेज की वहाँ हमारे साथ इंटरेक्शन कर रही थी। तो ऐसा नहीं है कि जब आप सीखने के लिए कोई सुलभ व्यवस्था करवाएं, वो प्लेटफार्म उनको दें तो लोग सीखने वाले आ जाते हैं। कांगड़ा में एक कांगड़ा आर्ट प्रमोशन सोसाइटी की स्थापना हमने की थी, उसमें बहुत सारी लड़कियाँ वहाँ पेंटिंग सीख रही हैं। तो ये ऐसा नहीं है कि लड़कियाँ इसमें इंटरेस्ट आजकल के परिप्रेक्ष्य में नहीं ले रही हैं। नाउ आई विल रिक्वेस्ट प्रोफेसर गोस्वामी टू काइंडली शेयर हिज थॉट्स विद अस। विजय शर्मा एक रिमार्केबल आर्टिस्ट, इन्होंने बहुत सालों से बहुत बहुत कमाल का काम किया। जो हिस्ट्री है उसके बारे में इनके और मेरे राय मिलती नहीं है कई जगहों पर, लेकिन दैट डजंट कीप मी फ्रॉम रिस्पेक्टिंग हिज टैलेंट। आई हैव ऑलवेज डन दैट फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग एंड कंटिन्यू टू डू दैट। कुछ बहुत अच्छी चीज़ें इन्होंने दिखाई, बहुत अच्छी चीज़ें इन्होंने बताई। ये जो पोइट्री की बात इन्होंने कही है बिल्कुल सही है,
ये कुमार स्वामी ने कहा है कि राजपूत पेंटिंग इज द काउंटर पार्ट ऑफ द वर्नैक्युलर लिटरेचर ऑफ हिंदुस्तान, उसका काउंटर पार्ट है, उसी से इंस्पायर हुआ है, इस तरह करके है। दो चार चीज़ें मैं जो मेरे जहन में आती हैं इनको सुनने के बाद, वो ये है, इन्होंने बड़ी सही बात कही कि वही बातें अब जो पोइट्री में जो पहले थी उन्हीं को आजकल की फिल्मों के गानों में इस तरह करके दोहराया जा रहा है। अब कोई भी पोइट ले लीजिएगा, अब जोश मलिहाबादी हैं, उनकी एक बड़ी लंबी नज़्म है, मैं सारी नज़्म तो सुनाऊंगा नहीं, ना मुझे याद है, लेकिन ऐसी है, ये मत मानिएगा कि मैं अपने बारे में कह रहा हूँ कि मुझे बेसाख्ता अपनी जवानी याद आती है सडनली, मुझे ये लगता है। एक बंद सुनिए उनका, कहते हैं, बदन अपना चुराए तीरा गलियों में कदम धरती, ये अभिसार का नायिका की बात है, बदन अपना चुराए तीरा गलियों में कदम धरती, लरजती हांपती रुकती बिदकती खौफ से मरती, किसी का दर कोई अल्हड़ जब आके खटखटाती है, मुझे बेसाख्ता अपनी जवानी याद आती है। ये जो है 80 साल के जवान है। अरे मैंने समझा कि आप नहीं बताएंगे। बहुत खूबसूरत उनके, बहुत लंबी नज़्म है। खैर मैं जैसे कहा कि मैं बार बार नहीं कहूँगा और लंबी बात करूँगा भी नहीं। इसी तरह एक चैलेंज होता है पेंटर के और पोइट के दरमियान, और ये विजय बहुत अच्छी तरह जानते हैं, बहुत अच्छी तरह जानते हैं। देखिए एक मैं बिहारी के इन्होंने जिक्र किया, बहुत बहुत बड़े पोइट हुए हैं, सच सही उनका काम है, उसका पहला दोहा क्या है, बिहारी कृष्ण भक्त हैं तो पहले दोहे में जैसे अपने जो इष्ट हैं उनकी उनके बारे में बात करते हैं तो कृष्ण को कुछ नहीं कहते, कृष्ण तक पहुंचने के लिए राधा का सहारा लेते हैं, राधा थ्रू प्रॉपर चैनल। तो कहते क्या हैं कि मेरी भव बाधा हरो राधा नागरी सोई, जा तन की झाई परत साम हरित दुति होई, कि नागरी राधा को कहते हैं कि तुम तो नागरी हो, तुम तो यहाँ की रहने वाली हो, तुम तो डिवाइन नहीं हो, तो मेरी भव बाधा हरो, राधा को कहते हैं कि मुझे इस संसार सागर से पार करो, मेरी भव बाधा हरो, राधा नागरी सोई, तुम ऐसी हो, तुम समझती हो कि संसार का दुख क्या होता है। फिर उसकी तारीफ करते हैं राधा की, जा तन की झाई परत श्याम हरित दुति होई, तुम ऐसी हो, तुम्हारे जो तन की जो झाई है जो रिफ्लेक्शन श्याम के ऊपर पड़ता है तो वो हरित हो जाते हैं। अब देखिए इसमें बहुत गहराई है, राधा गोल्डन कम्प्लेक्शन की है, येलो समझिए आप मानिए, कृष्ण जो है वो ब्लू है, अब उनका जो येलो है उसके ब्लू के ऊपर जब पड़ता है तो वो हरे हो जाते हैं। अब हरित का मतलब क्या है, प्रफुल्लित हो जाना एक तरफ से और उनका रंग बदल जाना दूसरी तरफ से, सटल, वेरी वेरी सटल। अब इसको पेंटर कैसे करेगा ये बताएंगे, ये कर सकते हैं, शायद कर सकते हैं। मेरा कहने का एक मुद्दा ये है कि एक होड़ सी होती है कई बार आर्ट्स के दरमियान, लेकिन जब वो इकट्ठे हो जाते हैं तो अद्भुत चीज़ें पैदा होती हैं। इन्होंने नहायत अच्छी चीज़ें दिखाई और उनका विश्लेषण किया, बिहारी के, केशवदास के, देव कवि के छंद दोहे कुछ श्लोक सुनाए इस तरह करके, तो जाहिर है कि सबको नई चीज़ें सुनने को मिली, देखने को मिली। मुझे, मैं ख़त्म करना चाहता हूँ, सिर्फ एक बात कहूँगा, बहुत बरस पहले की बात है, मैं विजय शर्मा से अपने संबंधों की बात कर रहा हूँ। इनका हाथ इतना साफ है, इतना मुलायम है, जिसको कहते हैं पेंटर्स कहते हैं, इन्होंने एक नैन सुख पेंटर, आपने नाम सुना होगा शायद,
नैन्सो की एक पेंटिंग है, उसी को बदल करके थोड़ा सा बिल्कुल हल्का सा करके ड्राइंग बना के मुझे मेरे जन्मदिन के ऊपर इन्होंने कही है। और फिर उसके पीछे इन्होंने टाकरी में जो स्क्रिप्ट पहाड़ की है, बहुत कम लोग पढ़ सकते हैं, बहुत ही कम लोग, 600-700 लोग होंगे जिस वक्त अच्छी तरह पढ़ सकते हैं, इन्होंने पूरी टाकरी में उसके पीछे मजमून बना करके के नफरे दी तकसीर माफ़ करनी जी इस तरह करके लाइक दिस एग्जैक्टली जो पुराना एक टेक्स्ट था उसको थोड़ा सा बदल करके मुझे भेजा। वो मैंने बहुत संभाल के रखी हुई है तस्वीर, मेरे पास है अभी तक। ही इज़ ए वेरी वेरी टैलेंटेड पर्सन, और आप मुझे तो कहने की ज़रूरत नहीं है, आपने देख भी लिया है, सुन भी लिया है कई दिनों से। वॉट कैन आई से, फारसी में कहते हैं ज़्यादा चे निगारत, वॉट एल्स इज़ देयर टू से। थैंक यू। I'm extremely thankful to Professor Goswami. In spite of his ill health, he's made it today. He wanted to make it yesterday also for Sudhirji's, because he's an old friend of theirs. He apologized because he just could not make it, but he's made it today. That is his connection with Pahari painting. That God also was with us. He was feeling well, that he's come and shared his thoughts with us. Thank you so much, Prasab. Keep blessing us as always. Professor B.N. Goswami ji ka बड़ा शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने अपने बिजी शेड्यूल से मेरे जैसी नाशीज़ के लिए समय निकाला। और मैं आपको ये बता दूँ कि मेरे जो गुरु हैं डॉक्टर विश्वचंद्र ओहरी, उनके गुरु प्रोफेसर गोस्वामी जी हैं। और जैसे मैंने अपनी प्रेजेंटेशन में बता रहा था कि शुक्र अभिसारी का नायिका का, कि चांदनी रात में जो नायिका जा रही है उसके पीछे सखी चली जा रही है, तो सखी को दिखाई नहीं देती, नायिका तो चांदनी में विलीन हो गई, तो उसकी गंध के सहारे वो उसके अनुसरण करती है। तो पिछले कई डिकेड्स में जो महत्वपूर्ण कार्य प्रोफेसर गोस्वामी जी ने किया है, तो हम भी इनकी सहारे ऐसे इनकी जो गंध इनकी विद्वता की फैल रही है उसी का अनुसरण हम कर रहे हैं। और दूसरी बात ये थी कि ये जो जैसे प्रोफेसर साहब बता रहे थे कि पोइट्री इज ए काउंटर पार्ट ऑफ पेंटर, इसमें मैंने ये महसूस किया है, जो जब मैं रीतिकालीन पोइट्री का स्टडी मैंने की, तो मैंने ये इसमें पाया कि कई बार तो कवि की कल्पना की बहुत ऊंची उड़ान चली जाती है जहाँ तक चित्रकार नहीं पहुँच पाता, और कई बार काव्य ऑर्डिनरी होने के बावजूद भी उसमें चित्रकार कवि से भी ऊंचा उड़ान भरता है, ऐसे कई मैंने देखे हैं चांसेस। और जैसे अभी इन्होंने पीछे बताया कि पंजाब में ये ख़त्म हो गया, एक समय था कि यहाँ पंजाब में भी चित्रकला का काफ़ी दौर रहा, महाराजा रणजीत सिंह के समय में लाहौर में या कपूरथला में या पटियाला में, मगर ये सब राजाश्रय की वजह से ये ख़त्म हो गया। और जैसे पंजाब में संगीत का घराना था पटियाला घराना, आज आप पटियाला में जाएंगे तो वहाँ कोई नहीं मिलेगा इस घराने का की परंपरा का निर्वाह करने वाला। आज किसी ने पटियाला घराने की गायकी सुननी हो तो उसको कलकत्ता में अजय चक्रवर्ती के पास जाना पड़ेगा, ये एक बड़ी शर्म की बात है। और मैं चाहता हूँ कि जो वैभव मिनिएचर पेंटिंग का पुराने समय में था, बेशक आजकल राजे महाराजा नहीं हैं, उनके उन राजाओं महाराजाओं का भी एक सीमित उनके लिमिटेड रिसोर्सेज थे, उसके बावजूद भी इतना कला आंदोलन शताब्दियों तक चला, तो सरकार के लिए ये कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, इतना पैसा खेलों के लिए खर्च रहे हैं या बाकी चीज़ों के लिए, अगर थोड़ा पैटर्नेज सरकार ट्रेडिशनल आर्ट्स की तरफ दें तो इसका फिर से पुनरुत्थान हो सकता है। थैंक यू वेरी मच।
Thank you, everybody. Before you depart, I'll request you that there is a book written by Vijay Sharma ji in Hindi, which is available at a discounted price of 800 rupees. And we also prepared memorabilia of painting, Pahari paintings prepared by Vijay Sharma ji. He's been kind enough to give us the copyrights for that. And cushion covers, coasters, and many other products are available on sale to promote art in this region. Thank you very much for being with us once again. Thank you.